नमस्कार दोस्तों, गैजेट्स.शिक्षा वेबसाइट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में मैं यहाँ डिस्कस करूँगा बेस्ट वॉशिंग मशीन अंडर 13,000 रुपीज़, 13,000 रुपये से कम कीमत में बढ़िया वॉशिंग मशीन। दोस्तों, 13,000 रुपये से कम कीमत में अभी एक बढ़िया वॉशिंग मशीन है सैमसंग ब्रांड का। सैमसंग ब्रांड की इस बढ़िया फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन की लॉन्ड्री कैपेसिटी है 6.2 kg और इसकी अभी की कीमत है मार्केट में 12,800 रुपये। 13,000 रुपये से कम कीमत में सैमसंग ब्रांड का यह बढ़िया फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन अभी बेस्ट सेलिंग वॉशिंग मशीन है मार्केट में। दोस्तों, सैमसंग ब्रांड की इस बढ़िया फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन के बारे में विस्तार से जानने के लिए आइए गैजेट्स.शिक्षा पर। इस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वहां आपको इस बढ़िया फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन का पूरा रिव्यू, स्पेसिफिकेशन, कीमत, वारंटी, साथ ही खरीदने का लिंक, पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं सैमसंग ब्रांड की इस बढ़िया 6.2 kg लॉन्ड्री कैपेसिटी वाले फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन के खास टेक्निकल फीचर्स। शुरुआत करते हैं इसके की फीचर्स एंड फंक्शन से। इस बढ़िया फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का स्पिन स्पीड है 700 RPM और इस वॉशिंग मशीन में कपड़े धोने के बाद कपड़े को सुखाने के लिए है एयर टर्बो सिस्टम। साथ ही इसमें दिए गए हैं ऑटो रीस्टार्ट। पावर कटने के बाद पावर वापस आने पर यह वॉशिंग मशीन अपने आप स्टार्ट होगा और पावर कटने के वक्त वॉश साइकिल के दौरान जिस स्टेज में था ठीक उसी स्टेज से फिर से चालू होगा। साथ ही इसमें दिए गए हैं मैजिक फिल्टर, कपड़े से लिंट कलेक्ट करने के लिए और वॉशिंग मशीन को अंदर से साफ रखने के लिए। इस वॉशिंग मशीन का पावर कंजम्पशन काफ़ी कम है, जो कि है सिर्फ 380 वाट। अगर आप इस वॉशिंग मशीन को महीना के 300 दिन इस्तेमाल करते हैं, हर दिन 1 घंटे, इसका मंथली पावर कंजम्पशन होगा 12 यूनिट से कम। और सैमसंग ब्रांड देती है अपनी इस बढ़िया बेस्ट सेलिंग 6.2 kg लॉन्ड्री कैपेसिटी वाले फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन पर 2 साल की वारंटी और साथ ही फ्री इंस्टॉलेशन। तो दोस्तों, अब आइए जानते हैं सैमसंग ब्रांड की इस बढ़िया 6.2 kg लॉन्ड्री कैपेसिटी वाले फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन के वॉश फीचर्स। इसमें है प्री वॉश सोप। कपड़े को धोने से पहले कपड़े को भिगोया जाता है डिटर्जेंट मिले हुए पानी में, जिससे कपड़े के रेशों में चिपके हुए मैल ढीले पड़ जाते हैं और वॉशिंग के दौरान बाहर आ जाते हैं, जिससे कपड़ा हो जाता है पूरी तरह से साफ। इसमें दिए गए हैं 6 वॉश साइकिल्स, जो कि हैं इस प्रकार: नॉर्मल, क्विक वॉश, सोक प्लस नॉर्मल, ब्लैंकेट, डेलिकेट, इको ट्यूब क्लीन। तो आप इसमें घर के सारे कपड़े धो सकते हैं और साथ ही धो सकते हैं ब्लैंकेट भी। ब्लैंकेट वॉश प्रोग्राम के कारण सैमसंग ब्रांड का यह बढ़िया फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन खास हो जाता है, क्योंकि मुझे ध्यान नहीं आ रहा 6.2 kg लॉन्ड्री कैपेसिटी वाला कोई दूसरा वॉशिंग मशीन जिसमें ब्लैंकेट यानी कि कंबल भी धो सकते हैं। और ब्लैंकेट वॉश प्रोग्राम के कारण आप इस वॉशिंग मशीन में धो सकते हैं बेडशीट, सोफा कवर, विंडो कवर और इसी तरह के हेवी फैब्रिक्स। इसमें दिए गए हैं 5 वाटर लेवल्स एंड वाटरफॉल सिस्टम फॉर परफेक्ट वॉश। तो दोस्तों, अब आइए जानते हैं सैमसंग ब्रांड की इस बढ़िया 6.2 kg लॉन्ड्री कैपेसिटी वाली फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन के बिल्ड फीचर्स। सैमसंग ब्रांड का यह बढ़िया वॉशिंग मशीन आता है आइकॉनिक स्टील डायमंड ड्रम के साथ ही इसमें दिए गए ट्रांसपेरेंट ग्लास विंडो, यानी कि इसका टॉप लिड ट्रांसपेरेंट है, पारदर्शी है। तो आप अपने वॉश होते हुए कपड़े को इस वॉशिंग मशीन में देख सकते हैं। और इसके बॉडी को बनाने में इस्तेमाल किया गया है स्टील एंड प्लास्टिक का। साथ ही इसमें डिजिटल LED कंट्रोल पैनल एंड डिटर्जेंट बॉक्स। तो दोस्तों, अब आइए जानते हैं सैमसंग ब्रांड की इस बढ़िया फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन के प्रोज एंड कॉन्स। इसमें है सुपीरियर वॉश सिस्टम, इसका ऑपरेशन साइलेंट है और इसका एयर ड्रायर सिस्टम काफ़ी इफेक्टिव है। यह वॉशिंग मशीन बाहर की ताज़ी हवा का इस्तेमाल कर कपड़े की नमी को काफ़ी तेज़ी से कम करता है और इसीलिए इस वॉशिंग मशीन में कपड़े तेज़ी से सूखते हैं। साथ ही इसका पावर कंजम्पशन काफ़ी कम है। जैसा कि मैंने बताया, अगर आप इसको महीना के 300 दिन हर दिन 1 घंटा चलाते हैं तो इसका मंथली एनर्जी कंजम्पशन होगा 12 यूनिट से कम, यानी कि इसका मंथली पावर बिल होगा 100 रुपया से कम। और इसका 5वां प्रो फीचर है ब्लैंकेट वॉश प्रोग्राम। और ब्लैंकेट वॉश प्रोग्राम के कारण इस वॉशिंग मशीन में सभी तरह के हेवी फैब्रिक को बड़ी आसानी से धो सकते हैं। जहाँ तक कॉन्स की बात है, सैमसंग ब्रांड की इस बढ़िया फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन की एक ही कमजोरी है कि इसका वाटर कंजम्पशन बहुत ज़्यादा है। कपड़े धोने के लिए यह वॉशिंग मशीन पानी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करता है। सैमसंग ब्रांड के अनुसार यह फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन एक वॉश साइकिल में, जो कि होगा लगभग 60 मिनट का, करीब 140 लीटर पानी खर्च करेगा। दोस्तों, आजकल पीने का पानी नहीं मिलता, तब इतना पानी खर्च करना क्या सही होगा? और इसीलिए अगर आपके घर में पानी की समस्या है तो फिर यह सैमसंग वॉशिंग मशीन आपके लिए नहीं है।
दोस्तों सैमसंग ब्रांड के इस बढ़िया 6.2 kg लॉन्ड्री कैपेसिटी वाले फुली ऑटोमेटिक टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन को खरीदने का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों अगर आपको यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।